बटुक भैरव लगनखेल पाटन में स्थित एक मंदिर है जिसमें हम बटुक भैरव को देख सकते हैं, जो देवता के हर्षित और चंचल रूप का जश्न मनाया जाता है, जिसे अक्सर एक युवा लड़के के रूप में चित्रित किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि बटुक भैरव की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में खुशियाँ और रचनात्मकता आती है। भक्त इस मंदिर में बच्चों जैसी मासूमियत और जीवन की चुनौतियों का आनंद पूर्वक सामना करने की क्षमता की तलाश में आते हैं। एक लोकप्रिय किंवदंती है कि आपदा नाम का एक राक्षस जो देवताओं को बहुत पीड़ा करने लगा, अपने शक्ति से दुरुपयोग करके वो देवताओं को बहुत ही दुख पहुंचाने लगा था, जिसकी वजह से शंकर भगवान ने बटुक भैरव के रूप में प्रकट होकर इनका अंत किया था। और भैरव के विभिन्न रूपों में से इस रूप को 8 भुजाएं हैं और इसे हमेशा एक कुत्ते के साथ चित्रित किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि कुत्तों को रोटी खिलाने से यह देवता भी प्रसन्न होते हैं। बटुक भैरव की और भी बहुत सारी कहानियां हैं। एक कहानी है कि जब माँ काली एकदम जब लड़ाई करते करते एकदम क्रोधित अवस्था में बहुत सारे असुरों को मारने के बाद जब वो रक्त पीते पीते थोड़ा सा क्रोध के कारण अनियंत्रित हो गई थी, तब वो देवताओं को भी मारना शुरू करने वाली थी। तो देवताओं को बचाने के लिए और माँ काली को रोकने के लिए किसी में साहस नहीं था कि कैसे रोका जाए, क्योंकि काली माता को अगर आप रोकेंगे तो वो लड़ेंगी और वार्तालाप वो करती नहीं है। तो फिर शिव जी ने एक बार तो उनके पैर के नीचे आकर उनको कंट्रोल किया था, पर जब दूसरी बार माता जब काली रूप में एकदम अनियंत्रित हो गई थी, उस समय अगर शिवजी फिर से वही काम करते तो भी वो कंट्रोल में नहीं होती। तो इसीलिए शिव जी को खुद एक बालक के रूप में प्रकट होना पड़ा और उन बालक ने मीन्स बटुक ने माँ काली को माँ करके उनको ममता में पिघलाकर उनका क्रोध शांत कर दिया था। तो इससे भी हम बोल सकते हैं कि शंकर भगवान ही बटुक भैरव हैं और ये शिवजी का बाल रूप है। और भी दूसरी कहानी है कि जब ब्रह्मा जी को ये जानना था कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश में कौन सबसे श्रेष्ठ है, तो उस समय भी जब वार्तालाप का कोई निष्कर्ष नहीं निकला, वेदों ने जब शिवजी को ही श्रेष्ठ बता दिया, तब भी वो नहीं माने। तो शिवजी को बाद में क्रोध आया और क्रोध से भैरव यानी बटुक भैरव का जन्म हुआ था, यानी शिवजी से उत्पन्न हुए थे और उन्होंने ब्रह्मा जी का 5वां सिर अहंकारी जो तत्व था उनके में वो निकाल के मीन्स अपनी छोटी उंगली से काट दिया था वो सिर को। तो एक कहानी में हम लोग सुनते हैं कि बटुक भैरव ने सिर को नोच लिया था। एक जगह हम लोग सुनते हैं कि ब्रह्मा जी से वो बटुक उत्पन्न हुए थे और जब ब्रह्मा जी ने बताया कि तुम मेरे साइड में आ जाओ क्योंकि मैं ही श्रेष्ठ हूँ, मेरे भी 5 सिर हैं और शिव के भी 5 सिर हैं, तो वो बालक एकदम क्रोधवश होकर ब्रह्मा जी का 5वां सिर नोच लिया था। ऐसा भी सुनने में आता है। यानी बहुत सारे स्टोरीज़ हैं, कहीं पर ब्रह्मा जी का रूप बताया गया है, कहीं पर खुद वो शिव जी हैं
और कहीं पर शिव जी से उत्पन्न भैरव हैं जो बालक रूप में हैं और उनका नाम बटुक भैरव रखा गया था। पर जो भी आप स्टोरी सुन लीजिए, जो भी कथा आप सुन लीजिए, वहाँ पर वो अहंकारी लोगों का विनाश करने के लिए ही उनका जन्म हुआ है। अगर कोई भी बुराई का संहार करने के लिए और नियंत्रित करने के लिए बटुक भैरव का उत्पत्ति हुई थी, यानी वो एक किस्म से रक्षक हैं।